بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه ومن دعا بدعوته ومن استنى بسنته إلى يوم الدين أما بعد الحديث الخامس وعن عائشة رضي الله تعالى عنها أنها قالت كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا دخل العشر أحيى الليل وأيقظ أهله وجد وشد المئزر والمراد العشر الأواخر من شهر رمضان والمئزر الإزار وهو كناية عن اعتزال النساء وقيل المراد تشميره للعبادة ادھر مزر ہوا دوستو الحمد للہ ایک لمبی چھٹی کے بعد پھر ایک مرتبہ ماشاء اللہ آپ لوگوں کی خدمت میں حاضر ہیں سب لوگ چھٹی نہیں مجبوری ہوتی ہے کیونکہ وہ وقت تھوڑا شارٹ ہو جاتا ہے نا رات چھوٹی ہو جاتی ہے دن بڑا ہو جاتا ہے پھر وہ عصر کا وقت سب مدرسے میں ہوتا ہے عشاء بہت لیٹ ہو جاتی ہے اس وجہ سے پھر لوگوں کا یہ پھر حرج ہو جاتا ہے لوگوں کے لیے پریشانی ہو جاتی ہے اور پھر بھی یہ اصول بھی ہے بھائی عربی کے اندر کہاوت ہے کہ زرگبن تزدہب ہے ایک انسان روزانہ ملتا رہے گا لیکن اگر داماد روزانہ سسرال میں جائے گا تو اس کی عزت باقی نہیں رہے گی زرگبن تزدہبن کا مطلب یہ ہے کہ بھائی روزانہ نہ ملے ایک دن چھوڑ کے ملو ایک ایک دن چھوڑ کے ملا کرو تجدد حبن تو اس سے محبت بڑھے گی اگر پورا سال چلتا رہے پورا سال آج آپ دیکھیں نا پورا سوشل میڈیا دیکھے یوٹیوب دیکھے ٹک ٹاک دیکھے اتنے اسکالرس سے بھرا ہوا ہے ہم لوگوں کے دلوں سے اہمیت کم ہو گئی اہمیت کیا ہو گئی تو ماشاء اللہ ایسے دور کے اندر کہ جہاں ایسے بہت ساری ڈسٹریکشنز جو موجود ہیں ہے یا نہیں اگر سننا جائے تو بندہ ابھی آپ گھر یہ اسی لیے ہے بھائی کیونکہ ہمارے اندر وہ کاہلی آ گئی نا سستی آ گئی حالانکہ یہاں بیٹھنے کا ثواب زیادہ ہے یہ سہولت کے لیے کہ بھائی چلو کم از کم یہاں نہیں سنتا تو گھر بیٹھ کے تو سن لے کھاتے کھاتے بھی سن لے ابھی نہیں سن لے تو بعد میں سن لے مقصد تو یہ ہے کہ دین کی بات پہنچانا دین کی بات سنانا یہ ابھی نہیں تو جانے انجانے میں بھی اگر کان میں چلی گئی تو یہ اپنا اثر رکھتی ہے بچے کے کان میں اذان جاتی ہے تو بچے کو کیا بتا ہوتا ہے یعنی بچے کو بتایا کہ اللہ اکبر کا کیا مطلب ہے اشہد اللہ کیا ہے تکبیر کیا ہے اذان کیا ہے کچھ نہیں بتایا لیکن یہ چیز ہی ایسی ہے اس کو دعوت تامہ کہا گیا ہے اذان کو کیا کہا گیا ہے دعوت تامہ کہا گیا میں نے آگے بھی بتایا تھا یہ عجیب بات ہے کہ انسان نماز شروع کرتا ہے حدیث پاک میں آتا ہے کہ جب اذان ہوتی ہے تو شیطان ہوا نکالتے ہوئے بھاگتا ہے شیطان ہوا نکالتے ہوئے بھاگتا ہے اور حدیث میں یہ بھی ہے کہ جب نماز شروع کرتا ہے تو شیطان آ جاتا ہے وسوسے ڈالنے کے لیے لیکن ایسا کیوں ہے اذان سے بھاگتا ہے نماز میں آتا ہے کیونکہ اذان کو دعوت تامہ کہا گیا ہے دعوت اللہم رب هذه الدعوة تامة تو یہ چیزیں اپنا اثر رکھتی ہے بھائی تو الحمدللہ ایک مرتبہ پھر سے آپ لوگوں کی خدمت میں حاضر ہیں پابندی سے آئیں سنیں عمل کریں عمل کرنے کی نیت سے بیٹھے بھائی ورنہ میرا بولنا آپ کا سننا یہ سب قیامت کے دن ہمارے لیے بوال بن جائے گا کہ ہزاروں بیان ہم نے ہضم کر لیے اچھے اچھے مقررین کو بلایا دعا دار تقریریں سنی اور پھر خلاصہ کیا ہو اگر میرا نہ ایمان بڑا ہے
मेरी अमली कुव्वत जो है उसकी, मेरी इस्तेदाद जो है वो बड़ी नहीं है, मेरा रूटीन चेंज नहीं हुआ है, तो ये बोलना और ये सुनना क्या फ़ायदा देगा? कोई फ़ायदा देगा? ये तो उल्टा कयामत में पकड़ होगी, बूझ होगी। ये तो अमल की नीयत से बैठे, अमल की नीयत से बैठे, एक चीज़ हो, मामूली हो, अमल करना शुरू करे इसको। बहुत सारी चीज़ें कही जाती हैं, तो बहुत से मतलब ऐसा होता है कि यार इतनी सारी चीज़ों पर कैसे अमल करेंगे, छोटी सी चीज़ ले लें, एक चीज़ ले लें, आहिस्ता आहिस्ता इसको अपनी ज़िंदगी में लाना शुरू करें। एक चीज़ आ जाए फिर दूसरी चीज़ के ऊपर जाए। इंसान को ऊपर जाना और तरक्की करना ईमान के भी दर्जात है ना। हमारा ईमान का हाल क्या है? क्या आपने कई मरतबा सुना होगा, कई जमातों की कारगुजारी सुनी होगी, ये इलेक्शन आता है तो भाई इंसान मामूली पैसों में अपना ईमान बेच देता है, थोड़ी सी उसको लालच मिलेगी तो अपने ही मुसलमान भाई की कंप्लेन जाके कर देगा। और अभी हमारे हिंदुस्तान में किसी के यहाँ शादी थी तो वहाँ तो खुसूसन गुजरात का जो माहौल है कि वहाँ आप गाय वगैरह काटने के ऊपर बैन है कि आप गाय नहीं काट सकते, काउ जो है उसके ऊपर बैन है, गुजरात के अंदर नहीं काट सकते आप। तो अभी अखबार के अंदर आया हमारे यहाँ किसी मुसलमान की घर शादी थी तो उसने वो मेहमानों के लिए बारात के लिए उसने वो गाय का गोश्त काटा था, तो जी हमारे किसी मुसलमान ने उसकी शिकायत कर दी। अब यहाँ शादी होने वाली है, दूल्हा खुद फरार है, वो बिछड़ा भाग गया है क्योंकि पुलिस उसको ढूंढने में लगी हुई। तो ये हमारा हाल है ना, हम किसी की खुशी हमसे देखी जाती है, किसी के साथ खड़े तो नहीं रह सकते लेकिन खुशी की खुशी भी हमसे नहीं देखी जाती। अल्लाह हमारी हिफाजत फरमाए, हमारे हाल पर हम फरमाए। हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा, ये रिवायत आपने कई मरतबा फ़ज़ाइल अमल में सुनी है, फ़ज़ाइल रमज़ान में हज़रत शेख ज़करिया रहमतुल्लाह अलैह ने भी इसको लिखा है। हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा, आयशा फरमाती है कि हज़रत नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब इज़ा दखल अल अशर, हदीस में ये नहीं है कि अशर का क्या मतलब है, क्या जब आखिरी अशरा दाखिल होता है रमज़ान का तो रातों को अहिया फरमाते थे, रातों को जागते थे, वो आई कज़ा अहल अपने घर वालों को भी जगाते थे। दूसरी अहादीस में आप कहीं भी तलाश करें, नबी अलैहिस्सलाम का पूरी रात इबादत के लिए जागना साबित नहीं है कि आपने ईशा के बाद से इबादत शुरू की हो तो फजर तक इबादत ही करते रहते, ऐसा नहीं मिलेगा आपको। निसफे लैल मिल जाएगा, आधी रात मिल जाएगी, थुलुस लैल मिल जाएगा, वन थर्ड मिल जाएंगी, पूरी रात नहीं मिलेगी आपको। और फिर अजीब बात है कि खुद नबी का तो पूरी रात नहीं, और फिर किसी हदीस में आपको ये भी नहीं मिलेगा कि नबी ने नवाफिल के लिए अपने घर वालों को भी जगाया। वो रिवायत आपको मालूम है ना, हज़रत नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, हज़रत आयशा फरमाती हैं कि नबी अलैहिस्सलाम नमाज़ पढ़ते थे, कमरा इतना छोटा होता था कि जब नबी सजदे में जाते तो नबी के हाथों की आहट मैं महसूस करती, अपने पैरों को सुकेल लेती थी ताकि नबी को सजदे के लिए जगह मिल जाए। तो ये क्या साबित करता है कि नबी तो इबादत में मशगूल है, हज़रत आयशा सोई हुई है। हाँ, यानी ये नहीं है कि भाई आप एक डिक्टेटर बन जाए, एक मार्शल लॉ आप लेके आए कि मैं 3 बजे जाऊँगा तो तुझे भी जागना है। इसके पास इसकी जिम्मेदारियाँ और हैं, आपकी जिम्मेदारी और है। हाँ, आपने उसका जहन बनाया है, उसका जहन दीनी है, वो अपने से खुद से जाग रही है, माशाल्लाह। आप मैं आपको कहता हूँ कि दुनिया में आपको जन्नत मिल गई अगर ऐसी बीवी किसी को मिल जाए, माशाल्लाह तहज्जुद गुजार, ठीक है, अपने बच्चों के लिए रोने वाली। और वाकईतन अगर उसको अगर ये उठ जाए ना तो ये सारे ज़माने को उठा देगी, ठीक है। हज़रत मौलाना ज़ुल्फ़िकार साहब नक्शबंदी अक्सर उनका जुमला मैं दोहराया करता हूँ, हज़रत फरमाते हैं कि मर्द पढ़ा फर्द पढ़ा, औरत पढ़ी खानदान पढ़ा। मर्द पढ़ा, मर्द पढ़ेगा तो एक आदमी को एजुकेट करेगा, लेकिन अगर दीन औरत के अंदर आ गया तो नस्ली की नस्लें वो क्या कर देती है, आबाद कर देती है। अब कितने मुहद्दिसीन को देखिए, खुद इमाम बुखारी अलैहि रहमा को देखिए, बड़े बड़े फुकहा को देखिए कि जिनको दुनिया आज याद करती है, जिनके काम को दुनिया याद करती है, इनके मरने के बाद इनका फैज़ आज तक चालू है, उन तमाम में एक बात जो थी वो कॉमन थी कि उनकी माएँ बड़ी नेक थी, इनकी माएँ बड़ी नेक थी।
इमाम बुखारी तो आँख से नाबीना थे, इमाम बुखारी तो पैदा हुए इमाम बुखारी को देखे ना। ये हमारे अहले सुन्नत वल जमात का अकीदा है कि कुरान के बाद, बल्कि जमहूर इस बात का मुत्तफिक है, कुरान के बाद दुनिया में सबसे सही किताब है अगर वो तो बुखारी शरीफ, तो उसके तो लिखने वाले इमाम बुखारी है, वो तो आँख से नाबीना थे, पैदा हुए थे, उनकी माँ ने अल्लाह ताला से गिड़गिड़ा कर दुआएँ मांगी थी। तो हज़रत नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते, बात दूसरी तरफ चली जाएगी कि जब रमज़ान का आखिरी अशरा आता था तो हज़रत नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रातों को अहिया फरमाते थे, पूरे साल नहीं लेकिन रमज़ान के खुसूसी आखिरी अशरे में नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पूरी रात जागते थे। मकसद क्या होता था? तलाश लैलतुल क़द्र, लैलतुल क़द्र को तलाश करना मकसद होता, इसलिए पूरी रात जागते। और रमज़ान के महीने की फजीलत को बचाने बताने के लिए, उसकी अहमियत को बताने के लिए फरमाया कि वह आई कज़ा अहलहु, रमज़ान के अलावा ये लफ्ज़ आपको कहीं नहीं मिलेगा कि नबी ने अपने घर वालों को भी जगाया हो सुबह में जल्दी। हाँ, रमज़ान के बाद में ही मिलेगा आपको, फरमाया कि अपने घर वालों को भी जगा दीजिए ताकि इनको भी शब कदर की फजीलत मिल जाए। वशद वशद अलमीज़ा, कोशिश के साथ इबादत में मशगूलियत रखते थे, जद्द के माना कोशिश करना, इबादत में ज़्यादा कोशिश करते थे, आम दिनों के मुकाबले में ज़्यादा ये करते थे, और अपने तहबन को अपने इज़ार को मजबूती से बांध देते थे। इसके दो मतलब हो सकते हैं, इज़ार को मजबूती से बांधने का एक मकसद तो ये है कि अपनी औरतों से दूरी फरमाते थे कि एक मुबारक महीना अल्लाह ने दिया है, कुछ दिन अगर इंसान इनसे दूर रहेगा, ठीक है ना, तो यानी एक ये चीज़ ऐसी है कि इंसान को डिस्ट्रैक्ट करने वाली है, तो इतने दिन अगर वो अपनी औरतों से दूर रहते थे, ज़्यादा दूर रहने का मकसद ये था कि अल्लाह ताला का कुर्ब ज़्यादा से ज़्यादा हासिल हो सके। उसका दूसरा मतलब ये भी हो सकता है कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इबादत में ज़्यादा मुतवज्जो हो जाते थे, इबादत की तरफ ज़्यादा मुतवज्जो हो जाते थे, ज़्यादा अहमियत देते थे, और हमारा रमज़ान उल्टा हो जाता है, हमारी इज़हार क्या हो जाती है कि भाई थोड़ा सा लाइट और इलास्टिक वाली इज़हार तलाश करते हैं, क्योंकि सामने वो पूरा दिन कुछ नहीं खाया होता है, मगरिब के बाद नान गोश होता है, फिर घर जाके कुछ वो घर वाले ने बनाया वो खाएंगे, फिर तरावी के बाद जाएंगे फिर खाएंगे, फिर दो घंटे में उठ के सुबह में फिर। आम दिनों में तो सुबह और शाम खाता था, रमज़ान में चार मिनट यानी पाँच घंटे में चार मिनट वह खाता है, हमारा काम उल्टा हो जाता है। हालांकि पूरा साल अल्लाह खिलाता है रमज़ान में, वैसे भी भाई हज़रत शेख ज़करिया अलैहि रहमतुल्लाह आप देखिए ना, अब फ़ज़ाइल आमाल में बार बार पढ़ते हैं कि इफ्तारी के वक्त देखा खजूर खा ली, और वो मुख्तसर थी चपाती का एक रोटी का, यानी पूरी चपाती भी नहीं, उसका थोड़ा सा मामूली सा टुकड़ा खा लेते थे, क्यों? ताकि सुन्नत जिंदा हो जाए। वो इफ्तारी भी करते थे सुन्नत अहियाए सुन्नत के लिए, ताकि कमर सीधी रहे कुछ। हम अगर इतना कम नहीं खा सकते, मैं नहीं कहता कि आप अब एक चपाती खाएं और फिर आपको मस्जिद से उठा के घर ले जाना पड़ेगा, भाई दो तीन दिन में इतने कमज़ोर हो गए कि भाई इनको स्ट्रेचर के ऊपर लेके जा रहा है, नहीं। हर इंसान अपनी बॉडी को जानता है कि मैं कितनी भूख बर्दाश्त कर सकता हूँ, लेकिन अपनी कोशिश तो ज़रूर करनी चाहिए कि आम दिनों के मुकाबले में हमारा खाना रमज़ान में क्या हो, थोड़ा सा कम हो जाए, कम हो जाए। तो ये जो बाप चल रहा है वो मुजाहदे का बाप चल रहा है भाई, इसमें नबी का मुजाहदा बता रहे हैं भाई। नबी को इन मुजाहदे करने की कोई ज़रूरत थी? इनको तो कायदे कह दिया गया कि भाई इनको तो जन्नत में अपना ठिकाना बता दिया गया, जिनकी वजह से उमर उमर बने, सिद्दीक को सिद्दीकियत मिली, तो इनका मकाम तो कुछ और ही था, जिनको इन्ना आते ही ना कल कौसर कहा गया, सारी बशारत थी इनके, लेकिन ये मुजाहदा किस लिए था? ये हमारे लिए, हमको सिखाने के लिए, और ये मुजाहदे के बाद में हमको इसी बात को सीखना है कि मुजाहदा, पीछे मैं बता के आया हूँ कि मुजाहदा कहती इसको है कि शरीयत पर चलने के खातिर शरीयत की हद में रहते हुए थोड़ी सी तकलीफ को बर्दाश्त करना, ये मुजाहदा है। क्योंकि ये बता के आया हूँ कि शरीयत जो है तकलीफ़ माला युता, यानी हमारी ताकत से ज़्यादा कोई हुक्म हमको देती नहीं है, ये हमारा नफ्स है, ये हमारा नफ्स है। बल्कि बाज़ बुज़ुर्गों ने लिखा है कि नफ्स जो है ना ये शैतान से भी ज़्यादा ख़तरनाक है,
बस बुजुर्गों ने दिखाया कि नफ्स जो है शैतान से भी ज्यादा खतरनाक है। शैतान को तो इंसान ला हौला वला कुव्वत इल्ला बिल्लाह, औद बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम वगैरह की विर्द के जरिए शैतान को तो दिफा भी कर सकता है, लेकिन नफ्स जो है ना, नफ्स इसको दिफा करना, इसको हराना इतना आसान नहीं है। उमा उबर्रिउ नफ्सी इन्ना नफ्सा लअम्मारतुम बिस्सू, कि ये नफ्स जो है ना, ये सुस्ती का हुक्म देता है, ये बुराई का हुक्म देता है, ये काहिली का हुक्म देता है, ये इंसान को बुराई की तरफ खींचता है। नफ्स अभी ये नफ्स है क्या? नफ्स को ऐसी चीज़ नहीं है कि भाई आप कोई सीना वगैरह काटे, डॉक्टर अहमद बशीर साहब के पास जाएंगे, भाई मेरा नफ्स निकाल के दिखाएंगे कैसा लगता है, ये किताबों में बहुत पढ़ा है हमने कि भाई कोई उसका एक्सरे वैक्सरे में मिल जाए, नहीं, ये नफ्स को ऐसी कोई फिजिकल यानी उसका कोई अपीरेंस नहीं है, आप उसको ये नहीं कर सकते। ये ख्वाहिशात है, डिज़ायर्स है, कभी ये अच्छी भी होती है, कभी बुरी भी होती है। तो ये जो बुरी ख्वाहिशात जो है, ये तुम्हारा नफ्स तुमको देता है, ये नफ्स ही की शरारत है ना भाई, ये नफ्स की शरारत है। कि एक इंसान है, अगर आप वो रेस्टोरेंट के अंदर जाएगा तो अपना मसलन वीकेंड के अंदर चला गया, ज़िरियाब में चला गया या कि शाही मसाला में चला गया, अब वहाँ एक घंटे की क्यू है, एक घंटे की क्यू है, नाम लिखाया, अब एक घंटा सिर्फ खाने के लिए इंतज़ार कर रहा है, एक घंटा, हालांकि कोई बैठने की वहाँ कोई ये नहीं है, ठंडी में वो जाके लगा के बाहर खड़ा हुआ है। अब यहाँ पर अगर इमाम ने दो थोड़ी सी किरायत लंबी कर दी तो उसको शिकायत होगी, वहाँ एक घंटा खाने के लिए खड़ा रहे और यहाँ 10 मिनट खड़ा रहने में उसको तकलीफ होती है कि नहीं, घंटों मोबाइल के, ये क्या है? नफ्स, ये उस ख्वाहिशात है, ये हमको बुराई की तरफ ले जाता है, ये चीज ही इसी की तरफ हुक्म दे, ख्वाहिशात। हमारा नफ्स बुराई का आदि हो चुका है, उसको आदत पड़ गई है। ये जो अल्लाह वाले होते हैं क्या होते हैं, ये अपने नफ्स पर, उस नफ्स कैसे कमजोर पड़ता है, ये जो कहा गया हदीस के अंदर भूख से, इसको जितना भूखा रखेंगे आप, ये बुराई से भागेगा, पेट में जितना खाना ज्यादा बढ़ेगा, पेट जितना ज्यादा भरेगा ख्यालात का हुजूम, नफ्स जितना मोटा होगा, ताजा होगा, जितना ताकतवर होगा, ये इतना बुराई की तरफ खींचेगा। इसको कमजोर करने का तरीका ही, इसलिए बुजुर्गों के यहाँ यही तरीका था कि भाई बकदर जरूरत खाओ। ख्वाहिशात है कि इंसान घंटों, यानी मैं अपनी मिसाल दे रहा हूँ, हर इंसान अपने गिरेबान में जाके मोबाइल लेके बैठता है, यूट्यूब लेके बैठता है, टिकटॉक लेके बैठता है, गूगल लेके बैठ, जो भी हो, घंटे गुजर जाते हैं उसको एहसास नहीं होता है। और वही इंसान कुरान खोल के बैठेगा तो 5 मिनट में उसको सर में दर्द शुरू हो जाएगा। हाँ, यानी लोग कहते हैं कि मतलब 5 मिनट से ज़्यादा हमारा फोकस नहीं रहता है कुरान में, अभी शुरू किया है गया आराम से, पढ़ ही नहीं सकते क्योंकि हमारा नफ्स बुराई का आदि बन चुका है। हमने इसको खिला खिला के, नफ्स की क्यों मोटा हो गया? कि उसकी हर डिमांड हमने पूरी की। भाई बच्चे की हर मुराद आप पूरी करने लगेंगे तो बच्चा ज़िद्दी हो जाएगा कि नहीं हो जाएगा? फिर एक दिन ऐसा आएगा कि यही बच्चा तुमको घर से निकालेगा, क्योंकि तुमने हर उसकी जायज़ नाजायज़ हर मुराद तुम हाँ की हाँ, हाँ की हाँ, बस हाँ बेटा तुझे मिल जाएगा, हाँ बेटा तुझे मिल जाएगा। अब यही तेरे सर पे सवाल हो गए, ये नफ्स यही है कि हमने उसकी हर मुराद, जायज़ हो नाजायज़ हो, उसने कहा कि गैर महरम को देख तो देख लिया, इसने कहा कि ये देख, ये देख लिया, इसने कहा कि हराम कमा, हराम का खा लिया, इसकी हर मुरादें हम पूरी करते गए, पूरी करते गए, पूरी, यहाँ तक कि हम अब उसके गुलाम बन गए, हमारा बस इस पर नहीं चलता है। क्यों नहीं लगता है कुरान में? क्योंकि हमने इसको ऐसा आदि बना दिया है, वहां जी लगता है क्योंकि नफ्स है, नफ्स बुराई का आदि बन चुका है, उसको बुराई में मजा आ रहा है। कुरान अच्छी चीज है, नूरानी है, बरकत दिलाने वाली चीज है, उसमें मजा नहीं आ रहा है उसको। बहुत सारे लोग बेचारे पूछते हैं कि मतलब कुरान बोलते हैं मजा नहीं आता पढ़ने, उसका आसान तरीका समझे,
बहुत काम की चीज़ है, और आप उसको तजर्बा करके देखिए, इंशाल्लाह कुछ दिनों में आपको मज़ा आने लगे। देखिए एक दो दोस्त हो, जैद है और बकर है, एग्जाम्पल मिसाल के तौर पर ले लीजिए, दोनों की आपस में पक्की दोस्ती थी। अब क्या हुआ, किसी बिना की वजह से इनकी दोस्ती में दरार आ गए, इन्होंने बातचीत बंद कर दी, इनका रिश्ता टूट गया, ये दोनों अलग हो गए, सेपरेट हो गए। साल दो साल तक इनकी आपस में बनती नहीं थी, ये बोलते नहीं थे एक दूसरे को, एक दूसरे का बोलते नहीं थे। अब कुछ सालों के बाद इन्होंने फिर से बोलना शुरू किया, कुछ सालों के बाद इन्होंने इनकी वापस दोस्ती हुई, अभी आपस में मिले हैं, बात कर रहे हैं। तो आप ज़रा सब सोचें ना कि वो इंसान जो 3 साल के बाद आपसे बात करना शुरू किए हैं, शुरू किया है, तो क्या वो पहले दिन आपसे बात करना शुरू कर देगा? पहले दिन सलाम होगा, है कि थोड़ी सी मुस्कुराहट होगी, खैरियत से है भाई, बस इससे आगे इंसान बात नहीं कर सकता, क्योंकि वो हिजाब है ना, तीन साल का जो गैप है ना, उसकी वजह से हिजाब कायम हो गया। अब बात करने में थोड़ी झिझक महसूस हो रही है, शर्म आ रही है, क्या बात को। दूसरे दिन मिलेगा, सलाम होगी, कलाम होगा थोड़ा सा, है कि नहीं, आज क्या किया थोड़ा सा। फिर तीसरे दिन, चौथे दिन, आहिस्ता आहिस्ता फिर क्या करेगा, वो हिजाब जो था दोनों के दरमियान वो हटता जाएगा, और फिर दोनों खुलते जाएंगे, और फिर एक दिन वो आएगा कि इनकी दोस्ती फिर कायम हो जाएगी, फिर ये साथ में घूमेंगे, और इनको ये भी नहीं होता। तो कुरान के साथ हमारा ताल्लुक ऐसा ही है, हमने जो उसके साथ बोलना बंद किया था, अब कई सालों के बाद उसको मिल रहे हैं हम। अब पहले दिन आप ये सोचें कि मैं बिल्कुल उसके साथ दिल खोल के बातें करने वाले बन जाऊं, और मैं पारे के पारे पढ़ लूं, कुरान का कुरान पढ़ लूं, ये नहीं होगा, थोड़ा वक्त लगेगा। जिनकी आदत है माशाल्लाह बहुत मुबारक है, जिनकी ये, मैं उनके लिए कह रहा हूं जिनकी आदत नहीं है। आज एक सफ़ा पढ़ा, सलाम कलाम किया कुरान से, कल दो सफ़े पढ़े, फिर एक दो सफ़े पढ़े, तीन सफ़े पढ़े, पांच सफ़े पढ़े, तो इस तरह वो रूटीन के ऊपर आएगा। एक दिन ऐसा होगा कि फिर उसको कुरान से बातें करने में मज़ा आएगा, फिर वो खुल के पढ़ेगा, वो पारे के पारे पढ़ता जाएगा, लेकिन उसको उकताहट महसूस नहीं होगी। हर चीज़ का क्या होता है, तरीका होता है, सलीका होता है, प्रैक्टिस होती है भाई। अब इस तरह करके देखिए, ये बहुत मुजर्रब है। और कुरान भाई, आज कुरान ही है ना, हम क्यों जलील हुए, हम क्यों जलील हुए? हज़रत मुफ्ती महमूदुल हसन गंगोई रहमतुल्लाह अलैह माल्टा की प्रिजन में रहे थे, कई साल रहे वहाँ पर, जब वापस तशरीफ़ लाए देवबंद के अंदर, तो हज़रत आए थे, तो बहुत सारे उलमा हज़रत को मिलने के लिए आए थे, हज़रत खामोश है, खामोश है, हज़रत गंगोई रहमतुल्लाह अलैह खामोश है, खामोश है, उलमा का मजमा बैठा हुआ है। तो हज़रत ने सर उठाया, कहा कि मैंने माल्टा की तारीकियों में उम्मत के ज़वाल के ऊपर गौर किया, माल्टा की तारीकियों में उम्मत के ज़वाल के ऊपर गौर किया कि उम्मत की पस्ती और ज़वाल की वजह क्या है। फरमाया कि अल्लाह ताला ने मेरे दिल में ये बात डाली कि इस उम्मत का रिश्ता कुरान से टूट चुका है, इस उम्मत का रिश्ता तो यही वो कुरान है भाई, जिसके साथ ताल्लुक को मजबूत करे। और तरीका मैंने आपको बताया, और क्यों नहीं हो रहा है, क्योंकि अपने अपने ख्वाहिशात को इतना ये किया हुआ है, अपने नफ्स को इतना मोटा किया हुआ है कि नफ्स हमें अच्छी चीज़ों की तरफ जाने नहीं देता। तो ये नफ्स ख्वाहिशात है, नफ्स क्या है भाई, ख्वाहिशात, बुरी ख्वाहिशात, डिज़ायर्स। अब सवाल होगा कि फिर अल्लाह ताला ने ख्वाहिशात रखी ही क्यों, अल्लाह ने ख्वाहिशात रखी ही क्यों? अगर अल्लाह ख्वाहिशात ही ना रखते तो मसला ही ख़त्म हो जाता फिर, है कि भाई? अल्लाह ने ख्वाहिशात अगर हमारे अंदर ना रखी होती तो हम सारे फरिश्ते बन जाते, अगर अल्लाह ने ख्वाहिशात ना रखी होती तो हम फरिश्ते बन जाते। और फरिश्तों के अंदर अल्लाह ने ख्वाहिशात नहीं रखी है, वो सब अल्लाह ताला ने जिस काम के ऊपर उनको मामूर किया है उसी में लगे हुए। इसीलिए वो एक रिवायत की मेरे जहन में आ रही है, लेकिन वक्त हो चुका है,
माशाल्लाह हमारे जमात के साथ भी बैठे हुए हैं, हम तो माशाल्लाह ताज़े होके आए हैं, खा पी के इनका खाना भी बाकी है, तो इनकी रियायत करना ज़रूरी है। ठीक है, इंशाल्लाह तो यहीं से आगे अगले हफ्ते इंशाल्लाह हम कंटिन्यू करेंगे। अल्लाह ताला का ये बात होगा मुझे हम तमाम को अमल करने की तौफीक नसीब करे। दूर से तस्लीम को बुला लो भाई।